तो गाइस आज था हमारा डे 1 कंफर्ट जोन से बाहर निकलने का। और कंफर्ट जोन से बाहर निकलने के चक्कर में मैं और मेरा बुआ का लड़का बाइक लेके घर से ही बाहर निकल आए थे। और हल्की हल्की बरसात में बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था। और हम लोग ऐसी जगह पे आए थे जहाँ का व्यू एकदम मस्त था। और गाइस व्यू तो मस्त था ही, उसके साथ हमें दिखाई देता है एक छोटा सा वाटरफॉल। फिर अपनी बाइक लगा के हम लोग निकल जाते हैं वाटरफॉल देखने। भाई तो मैं तुम लोगों को एक बात बता दूं कि ये वाटरफॉल था नहीं, बरसात का पानी नाले से बह के आ रहा था, इसी वजह से वो वाटरफॉल टाइप का लग रहा था, लेकिन वो वाटरफॉल नहीं। फिर मैं सस्ता शाहरुख खान बनकर एक शाहरुख खान वाला पोज मारता हूँ। उसके बाद हम लोग निकल जाते हैं घर के लिए। भाई तो रास्ते में हमें दिखाई देते हैं भुट्टे वाले अंकल, फिर हम लोग उनके पास जाके एक भुट्टा बनवा। अगर तुम लोगों ने मेरा चैनल नेम नोटिस किया होगा तो उस पर लिखा होगा रियल लाइफ विद समीर। तो गाइस मैं तुम लोग को एक बात बता दूं कि मैं रियल लाइफ में भुट्टा खाता नहीं हूँ, लेकिन यहाँ पे कूल बनने के लिए मैंने भुट्टा खा लिया।